लवकुश जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। आंखों की चमक पलकों की शान हो तुम। लवकुश जी, आंखों की चमक पलकों की शान हो तुम। चेहरे की हंसी लबों की मुस्कान हो तुम। धड़कता है दिल बस तुम्हारी आरजू में, फिर कैसे न कहूँ कि मेरे जान हो तुम। आसमान में कितने तारे हैं पर चांद जैसा कोई नहीं। लवकुश जी, आसमान में कितने तारे हैं पर चांद जैसा कोई नहीं। इस जमी पर कितने चेहरे हैं पर आप जैसा कोई नहीं। आई लव यू लवकुश जी।